एक गरीब किसान के पास एक बहुत बड़ी मुर्गी और एक बहुत बड़ा तोता रहते थे। किसान के घर में खाने को कुछ भी नहीं था, तो हर रोज बड़ा तोता उड़कर कहीं से किसान के लिए खाना लाता था। उधर विशालकाय मुर्गी किसान के साथ ही रहती और उसका साथ निभाती। एक दिन अचानक वह बड़ी मुर्गी घर से गायब हो जाती है। किसान और विशाल तोता बहुत परेशान हो जाते हैं और मुर्गी को ढूंढने निकलते हैं, लेकिन तभी अचानक किसान जमीन पर गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। विशाल तोता यह देखकर किसान के लिए जोर जोर से रोने लगता है। कुछ देर बाद उस तोते को गुम हुई विशाल मुर्गी वापस मिल जाती है। तोता मुर्गी को सारी दुख भरी बात बताता है। यह सुनकर बड़ी मुर्गी भी बहुत रोने लगती है और फिर किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।